वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही नया चीज़ अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ, तो चलिए दिखाती हूँ। ये देखो दोस्तों, मैं इतनी अमीर हो गई हूँ कि अब मैं हाइड एंड सीक खाती हूँ। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। ओह माय गॉड दोस्तों, देखने में तो ये बहुत अच्छा लग रहा है। ओह माय गॉड दोस्तों, ये देखो दोस्तों, दिस इज़ टू गुड। मेरे 78 सब्सक्राइबर हो गए दोस्तों, इसीलिए हाइड एंड सीक खा लो और मेरे चैनल को 80 सब्सक्राइबर तक पहुंचा दो दोस्तों। चलिए दोस्तों, फिर मैं कोई नायाब चीज़ खरीदूँगी तो उसका वीडियो बना के फिर मैं अपलोड करूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।